अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोबाइल रिपेयरिंग सीखने के लिए हमारा चैनल सुभान अल्लाह मोबाइल ऐप सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए उस्ताद जाहिद हुसैन आरआई की लेटेस्ट वीडियो रिपेयरिंग देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आज हम आपके लिए मॉडल लेके आए हैं, वो है मॉडल नोकिया 106। तो इसी प्रॉब्लम कुछ इस तरह की है कि इसकी जो बेल है वो वर्कआउट कर रही है, आप देख सकते हैं, लेकिन बिल्कुल हल्की सी आवाज़ है। तो फ्रेंड्स इसे आपने किस तरह से रिपेयर करना है, ये जो 106 है, अगर इसे लो वॉल्यूम की प्रॉब्लम हो जाए, इसका जो लिसनर है वो और रिंगर जो है वो इकट्ठा ही होता है, तो इसकी प्रॉब्लम हो जाए तो कुछ भाई इसे चेंज कर देते हैं, लेकिन इसका ये बिल्कुल हल नहीं है। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आपने इस को किस तरह से रिपेयर करना है। तो ये आप पहले चेक कर लें वॉल्यूम, आवाज़ आ रही है लेकिन बिल्कुल हल्की सी। अगर इसी तरह हम कॉल करते हैं तो फिर भी जो हमारा रिसीवर वाला स्पीकर है, तो लिसनर है जो वो भी वर्क बिल्कुल हल्के से जो है कर रहा है। तो फ्रेंड्स मैं बैटरी को बाहर निकाल लेता हूँ। इसका मॉडल नेम है T1134, यानी नोकिया 106 2019। तो फ्रेंड्स हमने इसकी जो है सिम इसे आराम से बाहर निकाल लेना है और उसके बाद इसे कर लेते हैं ओपन, ताकि हम शॉर्ट वक्त में आपको वीडियो को बना के दिखा सकें। तो ये हमने कर लिया इसे ओपन, और अभी हमने जो है इसे इसका जो मदरबोर्ड है उसे निकाल लेना है बाहर। तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि तो अभी हमने क्या करना है, यहाँ पे लेना है डिजिटल मीटर को और इसे कर लेते हैं ऑन। और सबसे पहले हम आज का मदरबोर्ड जो है इसे चेक कर लेते हैं। ये हमने ग्राउंड पे लगा लिया और इसका जो प्लस का पॉइंट है वो हमने यहाँ पे लगा के चेक कर लेना है। तो ये देख सकते हैं आप, ये इसका पॉइंट जो है यहाँ पे पड़ रहा है 603 और यहाँ पे पड़ रहा है 597। तो ये इसका प्लस का और माइनस का दोनों पॉइंट ठीक है। अभी हम इसका जो है स्पीकर उसे भी चेक कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल अच्छे से वर्कआउट कर रहा है। तो इसका मतलब कि हमारी दोनों चीज़ें ख़राब हैं। तो फिर मसला कहाँ पे आता है? तो मसला जिस जगह पे आ रहा है फ्रेंड्स वो है इसकी जो इसका जो रिंगर है, ये भी बिल्कुल ज़बरदस्त है, ये वर्कआउट कर रहा है और इसका जो पॉइंट है वो भी वर्कआउट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसमें प्रॉब्लम जो है वो ओनली इस चीज़ की है कि इसका ये जो पर्दा ऊपर बना होता है, ये डस्ट की वजह से 1.5-2 माह बाद ही जो है बंद हो जाता है। तो उसकी वजह से जो है हमारी आवाज़ इससे बाहर नहीं आ पाती। तो हमने क्या करना है फ्रेंड्स, ये हमने एक स्केल लेना है और इसकी मदद से इसे जो है ऐसे कर लेना है। करने के बाद इसमें जो है ये फ़िल्टर लगा होता है, हमने इसको बाहर निकाल देना है। और अगर आप बेहतर समझे तो यहाँ पे फ़िल्टर ये वाला जो है वो लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम इसकी जो बेल है उसे लगा के दोबारा से चेक कर लेते हैं। तो ये जो हमने इसी को ऑन कर लिया है और अभी देखते हैं इसकी जो आवाज़ है। आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी बेहतर है। और अभी हम इसकी जब रिंग ट्यून लगाते हैं तो फिर हमें जो अच्छे से पता चलेगा। तो ये हम वॉल्यूम को फुल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारी जो आवाज़ है बिल्कुल अच्छे से वर्कआउट कर रही है, यानी जिस तरह से हमारा नया फ़ोन जो है उसकी आवाज़ है बिल्कुल सेम उसी तरह हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पे वर्क कर रहा है। तो हमारा जो स्पीकर का प्रॉब्लम था वो हो गया क्लियर। जब तो
जिन मेरी भाइयों को ये हमारी वीडियो अच्छी लगे वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। जब तक नई वीडियो नहीं आती तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। मैं ज़ाहिद हुसैन आ रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।